क्या हो गया अचानक? यार कुछ नहीं, एनवायरमेंटल पोल्यूशन इतना हो गया, साइनस की प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है। ओह, तो क्या कर रही है इसके लिए? कुछ नहीं, डॉक्टर को दिखाया था, उन्होंने कहा है कि एलर्जी है, जब तक जिंदगी है तब तक एंटीबायोटिक्स लेना पड़ेगा। ओह माय गॉड, मैं तुझे सोल्यूशन बताती हूँ। मैं खुद भी इसे लेती थी। एक वेस्टीज रेस्पोकेयर है और एक वेस्टीज नोनी है, जो तेरे को बहुत हेल्प करेगा। क्या ये सही में इफेक्टिव है? हाँ, मैंने बहुत से मेरे फ्रेंड्स को, तेरे जैसे कोई थे फ्रेंड्स जिनको ऐसी एलर्जीज थी, तो मैंने उनको भी सजेस्ट किया था। दे आर वेरी हैप्पी विद द रिजल्ट्स। और एक बात बताओ, मुझे खुद को कोल्ड एंड कफ एलर्जी, कोल्ड एंड कफ था, मैंने भी ये स्टार्ट किया एंड आई एम ऑल्सो वेरी हैप्पी विद द रिजल्ट्स। ओके, और ये मिलेगा कहाँ मुझे? ये कोई भी जहाँ पे तू रहती है उसके वेस्टीज वीएलसीपी होती है, एक छोटा सा शॉप ही होता है वेस्टीज का, या फिर वेस्टीज ब्रांच होता है, वहाँ पे जाके तू डायरेक्टली से कलेक्ट कर सकते हैं। अच्छा, तो इसको मैं आज ही लेकर आऊंगी। रुचिता, थैंक यू सो मच, यू आर माय सेवियर यार। ग्रेट, विश यू वेल।